ये खाली प्लेट देखकर आपने क्या सोचा मुझे नहीं पता। मैं बताती हूँ आपको कि जैसे ही मौसम बदलता है ना, खांसी होती है, रेशा, छोटे बच्चों को, बड़ों को भी, है ना। हम गरम गरम चीज़ कहते हैं, गरम सरद। हम एकदम गर्मी से आए, ठंडा पानी पी लिया। जहाँ हमें एकदम से सर्दी लग गई तो गले में होती है हल्की हल्की खराश, तो हम पहुँचते हैं डॉक्टर के पास, क्योंकि डॉक्टर ही के पास जाना सबको होता है। मगर अगर मामूली सी खराश है गले में, नज़ला हो गया, जुकाम है, खांसी है, तो ये है सुहागा। ये देखने को थोड़ा थोड़ा लग रहा है कि जैसे मिश्री टाइप होगा, जहाँ ये होगा फटकड़ी। ये कुल 20 रुपये की तकरीबन। अब मेरे को नहीं पता, कहीं कहीं थोड़ी महंगी भी होगी। मैंने तो वैसे ही कहा कि 20-30 की ले आए। ये इतनी सी है, ये देखिए, बिल्कुल है ना। मगर इसका जो टेस्ट मैं अगर बताऊं आपको, तो इसका टेस्ट हल्का हल्का नमकीन की तरह होता है। बिल्कुल हल्का सा नमकीन, थोड़ा थोड़ा फटकड़ी वाला भी। मगर ये फटकड़ी नहीं है, हम लोग तो इसे वही बचपन से जानते हैं, सुहागा। सुहागा कहते आ रहे हैं। जब भी हमें खांसी होती, थोड़ी बहुत रेशा, गला पक जाता, दर्द होता, तो हमें यही दिया जाता। ये बनाने का तरीका मैं आपको बता रही हूँ। ये मैंने तवा रखा हुआ है गरम, तवा हो गया है गरम, तेज़ गरम। तो तवे पर गरम है, इसको डालते हैं ऐसे, क्योंकि ये मैंने आज लाइव में बात करते करते बता रही थी। तो अब इसको गरम हो जाए तब तक ही निकालते हैं भाई। ये देखिए बाहर है कड़क धूप, तो कड़क धूप तो है, तो चलते हम तो कर रहे हैं काम, क्योंकि किसी की आवाज़ नहीं। बस अब देखिए, बिल्कुल फटकड़ी जैसा लग रहा है। जितना मर्जी कर लो, गली से तो लेडीज़ की, बच्चों की आवाज़ आनी ही आनी है। भैया वो अपना काम कर रहे हैं और हम अपना। ये देखिए बिल्कुल लग रहा है ना जैसे फटकड़ी हो रही है ना। देखो बिल्कुल फटकड़ी की तरह। इसको जितना मर्जी कर लो, ये काली नहीं होगी, सफ़ेद ही रहेगी। बिल्कुल आपको लग रहा है फटकड़ी, फटकड़ी नहीं, ये है सुहागा। ये देखो खील खील कर, खील बनने का मतलब ये खील रहा है। इसकी खील बनानी है हम लोगों को। ये देखो वाह, पटक पटक कर, तभी कहते हैं कि सुहागे की खील बनाना। इसका जब हम बारीक सा, बिल्कुल बारीक चूरन बन जाएगा ना, आप उस बारीक सा चूरन को बिल्कुल बिल्कुल चुटकी में लेकर शहद में डाल दो। शहद में तो थोड़ा ज़्यादा सारा ना मिक्स करके रख लो, आधी शीशी जैसे हो शहद की। बस उसको मिक्स करके आप शहद में सुहागा डाल कर रख दो। उंगली से चाट लें तो भी खांसी काफ़ी हद तक फ़र्क पड़ जाता है। मगर यहाँ पर मैं ये सबको सलाह दूंगी कि बहुत ज़्यादा वाली प्रॉब्लम हो तो कृपया डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। ये तो हल्की फुल्की घर जैसे शुरुआत हो जाए। वैसे भी अगर नज़ला ज़ुकाम हो जाता है वो 3 दिन के में ठीक हो ही जाता है। आप दवाई खाएं तो भी, ना खाएं तो भी। ये देखो मेरे को तो उसको फ्राई करते हुए, मतलब भूनते हुए बहुत अच्छा लगता है, बच्चों की तरह शरारत करते करते। ये देखिए, देखिए इसको कितना तेज़ है, गैस फुल तेज़ है। आप ये नहीं कह सकते कि कम है। ये देखो बिल्कुल लग रहा है ना, बिल्कुल फटकड़ी जैसा हाल।
मैंने 1 मिनट के लिए भी कैमरा ऑफ इसीलिए नहीं किया ताकि आपको ये ना लगे कि ये काला हो जाएगा, ये कैसे ना, सफ़ेद ही रहेगा। एक कहावत है, सोने पे सुहागा। आप इसे अपने दांतों के को ना मंजन करके देखिए, हल्का सा नींबू का रस मिला दीजिए, हल्का सा मतलब नमक डाल दीजिए, दांत साफ करके देखिए, आपको पता चलेगा कि वाह, यूं ही तो कहावत नहीं बनी है कि सोने पे सुहागा। ये देखिए, मैंने 1 सेकंड के लिए भी कैमरा ऑफ नहीं किया कि दोबारा कट करके दोबारा बना रही हूँ, बस। ये देखिए, स्टैंड पर रखा है कैमरा। ये थोड़ा हिल डुल रहा है, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा हाथ का सहारा दे रखा है। ये देखिए, आपके सामने ही खील बन गई है ना। लो, आपके सामने ही इसको कूट पीट कर मेरी मम्मा तो जब बचपन में बनाते थे तब हमारे घरों में हुआ करते थे चूल्हे, अंगीठी, बड़ा अच्छा लगता था बैठ के। मेरी मम्मी तो बड़ी बड़ी शीशियाँ भर के रख लेती। मैं तो घर में एक ही बच्चा, मगर मम्मी तो पूरे मोहल्ले, पूरे रिश्तेदारों को देती, जिसको कोई प्रॉब्लम है। लो भाई, मेरे पास सुहागा पड़ा है, लो। दांतों का मंजन बनाना, है ना, क्या वो भी समय था। आप भी क्या याद करोगे जब देखते होगे वीडियो, बचपन में ही खो जाते हैं। वैसे बचपन अच्छा है यार। जब हम खुद माँ बनते हैं ना, तो बस फिर हमें अपने बच्चों की चिंता, हमारे माँ बाप को हमारी चिंता, है ना, ये वाली चिंता ज़्यादा होती है। जो चिंता माँ करती है ना, वो कोई और नहीं कर सकता। और जो बच्चे सहारा लगाते हैं ना, वो कोई और भी नहीं लगा सकता। मुझे सबकी चिंता होगी, मगर मैं सबसे ज़्यादा चिंता किसकी करूँगी? अपने बच्चे की, कि मैं अपने बच्चे के लिए क्या से क्या कर सकते हैं, है ना। मर मिटने के लिए भी तैयार, हर रिस्क लेने को तैयार। और जब माँ को प्रॉब्लम आएगी तो सबसे आगे कौन खड़ेगा? अपना बच्चा, है ना। दूसरे पहुँचेंगे, मगर वो बात नहीं जो अपना खुद का बच्चा। मेरे को तो ना वीडियो में भी देखते हुए बहुत अच्छा लग रहा है। वाह वाह जी। अब इसको हम, गैस है तेज़, सिम नहीं किया, सिम करते तो क्या बात थी। देख लीजिए, बिल्कुल सफ़ेद है, अभी तक काला नहीं हुआ। ऐसा ही हाल है फटकड़ी का। फटकड़ी को भी किसी दिन करेंगे। तो फटकड़ी का ये है कि उसके ना, जैसे हमारे पेट में कोई दिक्कत होती है ना, जख्म वगैरह हो जाए, तो वो फटकड़ी से ठीक हो जाते हैं। मगर फटकड़ी को ऐसे नहीं लेना चाहिए। उसको भी, कोई भी चीज़ है, ये बेशक देसी है, मैं तो फिर भी कहूँगी थोड़ा थोड़ा आप ट्राई करें। देखिए कितना टाइम लग गया। अब ये हो गई है बिल्कुल ठीक। तो मैं अब इसको कूट कर बनाऊँगी। अब मेरे को थोड़ी देर के लिए कैमरा बंद करना पड़ेगा, क्योंकि इसको मैंने किसी चीज़ में भी डालकर, मिक्सी में नहीं, ये मिक्सी में नहीं होगा। ऐसे ही वीडियो बहुत बड़ा बन रहा है मेरे को लग रहा है, तो क्यों ना मैं लाइव दोबारा दिखाती हूँ आपको। ये मैंने इसलिए दिखाया, देख लीजिए, अभी तक मैंने एक बात नहीं काटा। ये देखिए बिल्कुल काला नहीं हुआ, तो इसका मतलब है ये है सुहागा प्योर। देख लीजिए, ये ऐसे ही रहेगा, ऑफ वाइट बन गए ना, जैसे पॉपकॉर्न होते हैं। जो बीच में वीडियो देखेगा उसको तो यही लगेगा कि तवे के ऊपर पॉपकॉर्न बना रहे हैं। ठीक है जी। तो मैं अब इसका पाउडर बनाकर, चूरन टाइप बनाकर फिर आपको दिखाते हैं। गैस भी जल रहा है, गैस अभी बंद नहीं, क्योंकि अभी अच्छे से नहीं पका है। ये देखिए, इसको अच्छे से, बिल्कुल यही है मेहनत, बस ये वाली मेहनत कर लीजिए, उसके बाद ये तो काफ़ी सारा बन जाएगा। ये देखिए, बस इसको ऐसे ही बारीक और बारीक कर लेना है। थोड़ा दरदरा भी रह जाएगा तो भी कोई बात नहीं, वैसे बारीक हो जाता है, ऐसी बात नहीं है। ये देखिए, इसको अब अच्छे से बारीक करना है। मेहनत तो है,
क्योंकि मिक्सी में करके वो बात नहीं बनती। ये इसको हाथ से ही हो जाता है, थोड़ी सी ही मेहनत है, इतना तो कर ही सकते हैं। ये देखिए, ज़्यादा भी नहीं। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है, साथ में थोड़ी शरारत भी और साथ साथ काम भी। ये हो गया बारीक। और ये देखिए मैंने इसको ऐसे शीशी में भर लिया है, थोड़ा दरदरा सा ही है। आप इसको चाहे तो शहद में डाल के मिक्स करके रख लें, उंगली से चाटते रहें। जैसे ही चाय बनाएं तो चाय में ऐसे लेकर सिर्फ एक चुटकी ऐसे डाल के चाय पी लीजिए, ऊपर से सिंपल चाय पी लीजिए। इसका आप मंजन भी कर सकते हैं, इसमें हल्का सा नमक डाल लें। नमक ज़रूर मिक्सी में बारीक कर लें, क्योंकि नमक से थोड़े से दांतों पर स्क्रैच टाइप ना हो जाए। ठीक है, इसको बारीक करके, नमक भी बारीक करके डाल लें, साथ में थोड़ा सा नींबू का रस डाल लें। जब जैसे तुरंत करें, हल्का सा अगर सरसों का तेल डालकर आप दांतों पर, मसूड़ों पर मालिश करते हैं तो क्या मस्त। जैसे छोटे बच्चे जब दांत निकालते हैं ना, तो उनके दांतों पर भी ये वाला, अगर इसको ऐसे लेकर फिंगर से मसूड़ों पर मसाज करते हैं ना, तो दांत भी बड़े अच्छे निकलते हैं बच्चों के। ये ट्राई ज़रूर करिएगा, मगर बहुत ज़्यादा नहीं, आप थोड़ा थोड़ा ट्राई करके देखें। अगर किसी को रिलीफ मिले तो और हमें क्या चाहिए। अगर आपको ये ब्लॉग पसंद आए तो कृपया कमेंट ज़रूर करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे जी।